तर्जमा का गम कुरान भी समझाता है, माँ के कदमों में है जन्नत यही बतलाता है। माँ दुआ मांगे तो तूफान भी थम जाता है, दर्द माँ का कहाँ कुदरत से सहा जाता है। माँ जो तड़पी तो मशीयत को तड़पते देखा, चश्माए आब को सहरा में उबलते देखा। कौन समझा है मर्तबा माँ का।